नमस्कार मंडली मैंने अपने जीवन में पहली बार श्री संत ज्ञानेश्वर महाराज की संजीवन समाधि सोहला प्रत्यक्ष रूप से देखा जो अनुभव मैंने वहां जाकर महसूस किया उसे शब्दों में बयां करना सच में आसान नहीं है मन एकदम शांत हल्का और भक्ति से भर गया श्री संत ज्ञानेश्वर महाराज ने मात्र सोलह वर्ष की उम्र में संजीवन समाधि ली लेकिन उनके ज्ञान का प्रकाश उनकी भक्ति और करुणा आज भी उतनी ही तेजी से दुनिया को आलोकित कर रही है समाधि के सामने खड़े होते ही ऐसा लगता है ये सिर्फ एक स्थान नहीं ये आध्यात्म ज्ञान और प्रेम का सजीव स्वरूप है आंधी की गलियों में उस दिन अभम कीर्तन टाल मृदंग की गूंज और हजारों भक्तों का ज्ञानोबा माउली का जयघोष इन सबको देख कर लगा कि आज जीवन में एक ऐसा पवित्र क्षण मिला है जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकेगा मंडली यही दिव्य अनुभव आपके सामने लाने के लिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूं अंत तक जरूर देखिए और चैनल को अपना साथ दीजिए

दार बतय तो खेल काढण्यासाठी पंप 70 जेड किलोवॉट सेक्टर के विभाग में जो रहता है का पंप है और खरीदना स्टाफ वाला हेलो गडबडी फिर काळ आहे ओसर त्यांना प्रदिक्षणा मार्गाने मंदिर परिसरामध्ये बघण्या हल्के आलगा मरगाव जिल्ह्यात धाराशिव या महिला इंद्रायणी घाट परिसरातून उरवले असून त्यांचे नातेवाईक पोलीस मदत केंद्र इंद्रायणी घाट येथे वाद वाट बघत आहे तरी शकुंत विश्वनाथ सत्तर वर्ष या महिला कुठे असतील त्यांनी इंद्रायणी घाट पोलीस मदत केंद्र या ठिकाणी संपर्क साधायचा आहे মাড়া গাইছে খাই কচ